कैसे हैं आप सब। ये हमारा सेकेंड एपिसोड है एनिमी अनबॉक्सिंग के ऊपर। और मैंने एक नया प्रोडक्ट ख़रीदा है क्लब फैक्ट्री से। ये नारुतो का नेकलेस है जो मैंने 270 में ख़रीदा है। हाँ, ये मैंने एक शर्ट के साथ पेयर करके ख़रीदा था। मीन्स मैंने एक शर्ट भी ख़रीदा था, उसके साथ ये भी। तो हम सिर्फ नेकलेस के बारे में बात करेंगे, शर्ट को भूल जाइए। हाँ, जैसे कि ये देख सकते हैं, ये बॉक्स ये बहुत ही ज़्यादा ही टाइटली बंद है। एक मिनट। हाँ, अब ठीक। आप देख सकते हैं, मैंने अभी खोल लिया है और इसके अंदर है एक बॉक्स। वाह, इसका डिज़ाइन मेरे को बहुत पसंद आया। आप देख सकते हैं डिटेल्स इसके। प्रिंटिंग बहुत अच्छा हुआ है और बॉक्स भी, मेरे को बॉक्स बहुत पसंद आया। अब देखते हैं अंदर का। ओह, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये है होकागे नेकलेस नारुतो पहनता है। ये वायर बहुत चीप फील हो रहा है, पर दाम के हिसाब से अच्छा ही है। लॉक भी है यहाँ। हाँ, पर मुझे इसका बॉक्स बहुत पसंद है। देख सकते हैं आप, ये नेकलेस अच्छा है। अगर 270 के हिसाब से बात किया जाए तो ये बॉक्स ज़्यादा ही अच्छा है। और देख सकते हैं, डे लाइट में भी इसका कलर बहुत ज़्यादा ही ब्राइट और शाइनी है। और खासकर इसका प्रिंटिंग बहुत मस्त है। तो 270 के हिसाब से ये नेकलेस बेस्ट है। ये मैंने ग्रीन कलर में ख़रीदा है, पर और एक्चुअल कलर होता है इसका ब्लू। अगर आपको ब्लू ख़रीदना है तो आप क्लब फैक्ट्री जाके ब्लू में ख़रीद सकते हैं। इसके अंदर का ये जो एरिया है, ये स्पॉन्ज का है और ये प्लास्टिक। ये नेकलेस बहुत छोटा है गर्दन के हिसाब से, मेरे गर्दन के हिसाब से, पर आपको पता नहीं। पर ये प्लास्टिक बहुत चीप फील होता है, पर जितना देखा जाए टोटल ये दाम के हिसाब से एकदम अच्छा है। अगर आपको ख़रीदना है आप खरीद सकते हैं। मैं इसको 5 में से 3 देना चाहूँगा, क्योंकि इसका चेन जो है वो बहुत चीप है, प्लास्टिक इफेक्ट से है, इसलिए। पर एनिमी मर्चेंडाइज के दाम के हिसाब से कम है। इतना ही था इस एपिसोड में, और ऐसे ही और एपिसोड देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। बाय बाय।